To the Cuckoo is one of the most beautiful poems of Wordsworth. He welcomes the world as a blithe newcomer as its song captivates and moves him to supreme spiritual joy. Now we will read this poem. O blithe newcomer, I have heard. Blithe means happy. न्यूकमर मतलब नई आने वाली. हैव हर्ड मीन्स सुना है. आई हियर दी एंड रिजोइस. रिजोइस मतलब आनंदित होना. क्या बोलता है कि मैंने तुम्हारी जो न्यू कमर है, आप जो नव आगंतुक हैं, मैंने आपको सुना है और आपकी जो आवाज़ है वो बहुत सुन के मैं बहुत प्रसन्न हो जाता हूँ. ओ कुक्कू, shall I call the bird or but a wandering voice? ओ कुक्कू, क्या मैं तुमको एक बर्ड कहकर बुला सकता हूँ, पक्षी कहकर बुला सकता हूँ, और what a wandering voice, या फिर मैं तुम्हें wandering मीन्स घुमक्कड़ आवाज़ कहूँ जो कहीं से भी घूमती हुई आती रहती है. While I am lying on the grass, the two fool shout I hear. From hill to hill it seems to pass, at once far off and near. जब मैं ग्रास पर लेटा होता हूँ तब भी मुझे तुम्हारी आवाज़ ऊपर पहाड़ियों के ऊपर से आती हुई सुनाई देती है, और पहले आती है फिर वो दूर चली जाती है. तो ऐसा लगता है कि ये कोई रहस्यमयी आवाज़ हो जो आती है और दूर तक चली जाती है. कभी पास होती है, कभी दूर होती है, कभी गूंजती हुई सुनाई देती है. Through bubbling only on the well are sunshine and of flowers. Thou bringest unto me a tale of visionary hours. जो ये तुम्हारी आवाज़ है वो बुदबुदाती हुई, गूंजती हुई सी, जो तुम्हारी आवाज़ है, ऐसा लगता है कि कहीं पैटरिंग कर रही है, तुतला रही है. घाटियों में से ये जो आवाज़ आती है, सनशाइन के बाद भी, फ्लावर्स खिलते हैं उसके बाद भी, ऐसा लगता है कि ये कोई एक कहानी बता रही हो. और इस कहानी से एक मुझे बहुत सुख मिलता है, बहुत अच्छा इमेजिनेशन होता है कि एक कोई कहानी चल रही हो. Thrice welcome, darling of the spring. Even yet thou art to me no word but an invisible thing, a voice, my mystery. Thrice welcome, 3 बार स्वागत है. Darling for the spring, बसंत के लिए. तुम मेरे लिए, even yet thou art to me, तुम मेरे लिए एक कला हो. No bird but an invisible thing, तुम मेरे लिए पक्षी नहीं बल्कि ऐसा लगता है कोई अदृश्य थिंग हो. अ वॉइस, अ मिस्टरी, एक आवाज़, एक रहस्यमयी आवाज़. द सेम whom in my schoolboy days I listened to and cry, which made me look 1,000 ways, and bush in tree and sky. सेम whom in my schoolboy days, जब मैं
बच्चा था उस समय के लिए भी। आई लिसन डैट क्राई, वो मैंने चीख भी सुनी। विच मैड मी लुक 1,000 वेज, जो मुझे बहुत सारे कई पक्षियों की आवाज़ें एक साथ आती थी। एंड बुश ऑन ट्री एंड स्काई, हर जगह मुझे वो आवाज़ें आती थी। आई सीक दी डिड आई ऑफन रू, मैं क्या करता था कि मैं उस टाइम ढूंढता था तुम्हें। और टू ट्रैवल, रूम मीन्स अननेसेसरीली मैं ट्रैवल करता था, इधर उधर भटकता रहता था। थ्रू वुड्स एंड ऑन द ग्रीन, लकड़ियों, जहाँ पर लकड़ियाँ हैं, जहाँ पर हरियाली है। एंड ऑल द बर्ड स्टिल अ होप अ लव स्टिल लॉन्गेस्ट फॉर नेवर सीन, और मैं हर जगह देखता रहता था और तुम मुझे कहीं भी नहीं दिखती थी। एंड आई कैन लिसन टू दी अर्थ, और अब मैं तुम्हें सुन सकता हूँ। कॉल लाई अपॉन द प्लेन, मैं मैदान में लेटकर भी तुम्हें देख सकता हूँ। एंड लिसन टिल आई डू बैक इट, और द मीन ऑफ बैक इट इज रिप्रोड्यूस टू गैन अगेन, मैं तुमको मैंने फिर से पा लिया है, जो आवाज़ें मैं बचपन में सुना करता था। ओ ब्लेस्ड वर्ड, द अर्थ वी पेस, ब्लेस्ड मतलब जो धन्य, जो ब्लेस करने वाली जो वर्ड है। एंड unsubstantial free place that is fit home for thee, और यह लगता है कि जो तुम्हारी आवाज़ है वो पक्षी, तुम धन्य हो, और आपने पृथ्वी को परियों जैसा एक काल्पनिक स्थान बना दिया है।